दोस्तों वीवो लेकर आ चुका है अपने वाई सीरीज का एक और नया स्मार्टफोन वीवो Y21T। दोस्तों देखते हैं इस वीवो के Y21T में क्या है खास फीचर्स। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरश्याम। तो दोस्तों ये वीवो के Y21T स्मार्टफोन का बॉक्स, जिसमें सामने ही फ़ोन की प्रिंटिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ है Y21T की ब्रांडिंग, साथ ही वीवो का लोगो भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ साइड में है IPL टाइटल स्पॉन्सर का लोगो और यहाँ पीछे दिया है कुछ हाईलाइट फीचर्स और मेक इन इंडिया का लोगो। तो दोस्तों जल्दी से करते हैं इसे अनबॉक्स, देखते हैं कैसा ये फ़ोन। दोस्तों बॉक्स ओपन करते ही यहाँ एक और छोटा बॉक्स जिसमें है कवर फ़ोन की प्रोटेक्शन के लिए और ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन एंड वारंटी कार्ड। दोस्तों ये दिया है Y21T स्मार्टफोन। फिलहाल इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बाकी के कंटेंट। दोस्तों ये दिया है 18 वाट का फास्ट चार्ज वाला एडाप्टर और यह है दोस्तों USB to टाइप C वाला चार्जिंग केबल और ये दिया है दोस्तों सिम इजेक्टेड टूल। दोस्तों ये तो थे इसके कंटेंट। अब देख लेते हैं फ़ोन को भी। और दोस्तों जल्दी से फ़ोन की प्रोटेक्शन को रिमूव करता हूँ। यार देखने में तो बहुत प्यारा लग रहा है, एकदम स्लिम। लग ही नहीं रहा है कि इसकी बैटरी 5000 mAh होगी। खैर इसे बूट करते हुए देखते हैं बाकी के और फीचर्स। दोस्तों यहाँ पे राइट साइड में पावर लॉक अनलॉक बटन, जिसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है। दोस्तों उसके ठीक ऊपर लगा है वॉल्यूम रॉकर। यहाँ पे ऊपर की ओर दिया है दोस्तों ट्रिपल कार्ड स्लॉट। बाकी दोस्तों यहाँ लेफ्ट साइड एकदम क्लीन है। दोस्तों यहाँ नीचे है 3.5 mm ईयरफोन जैक, प्राइमरी माइक्रोफोन, USB-C पोर्ट और स्पीकर ग्रिल। दोस्तों बात करें पीछे की तरफ तो दोस्तों ये फोन आता है दो कलर ऑप्शन में, मिडनाइट ब्लू और पर्ल व्हाइट। दोस्तों बात करें कैमरे की तो इसका जो कैमरा सेटअप है देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है और ये आता है ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ में दोस्तों, जिसमें है 50 मेगापिक्सल का मेन रियर कैमरा। साथ ही इसकी ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है और साथ ही इसमें लगा है 2 मेगापिक्सल का बोके कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का सुपर माइक्रो कैमरा और यह है दोस्तों LED फ्लैश और नीचे है वीवो की ब्रांडिंग। और यहाँ पे बात करूँ सामने की तरफ तो दोस्तों यहाँ हमको मिलता है 6.58 इंच की फुल HD प्लस स्क्रीन जो आता है 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ में। दोस्तों ये दिया है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जो आता है फुल व्यू डिस्प्ले के साथ में। दोस्तों ये तो थी बाहर की जानकारी। तो दोस्तों चलिए देखते हैं बाकी के फीचर्स। सबसे पहले देखते हैं इसका कैमरा। दोस्तों कैमरा तो बहुत ही शानदार दिया है और मोड्स तो बहुत सारे देखने को मिल रहे हैं, जैसे सुपर नाइट मोड, स्टाइलिश नाइट फिल्टर, HDR मोड, मल्टी स्टाइल पोर्ट्रेट, सुपर नाइट सेल्फी, फेस ब्यूटी और भी ढेर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों ये कुछ कैमरा सैंपल्स है जो मैंने इसी फोन के फ्रंट एंड रियर कैमरे को यूज करते हुए क्लिक किया है। दोस्तों फोटोज तो काफी बेहतरीन देखने को मिल रही है और इमेज क्वालिटी भी बहुत शानदार है। दोस्तों वैसे तो वीवो कैमरा फोन के नाम से ही फेमस है। दोस्तों बात करें और फीचर्स की तो दोस्तों ये फोन आता है funTouch OS 12 पे जो बेस्ड है Android 11 पे। और बात करें इसके परफॉर्मेंस की तो दोस्तों इसमें लगा है Qualcomm Snapdragon 680 प्रोसेसर जिसकी क्लॉक स्पीड है 2.4 गीगाहर्ट्ज। और बात करें इसके GPU की तो इसमें आपको मिलता है Adreno 610 और अल्ट्रा गेम मोड भी देखने को मिल जाता है। मतलब दोस्तों गेमिंग परफॉर्मेंस भी बहुत शानदार देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको मिलती है 4GB की रैम और 1GB की एक्सटेंडेड रैम, साथ ही 128GB की स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है और 1TB तक कार्ड एक्सटेंड कर सकते हैं। दोस्तों इसमें बैटरी मिलती है 5000 mAh की जो आती है 18 वाट के फास्ट चार्ज के साथ में। दोस्तों अगर बात करें सिक्योरिटी की तो दोस्तों इसमें आपको मिलता है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर जो आप देख सकते हैं काफ़ी फास्ट है और इसमें फेस अनलॉक भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें और भी फीचर्स मिल जाते हैं जैसे लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी, VG टेक्नोलॉजी, मल्टी टर्बो 5.0, ऐसे और भी ढेरों फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों फीचर्स तो काफी बेहतरीन दिए हुए है, लेकिन अगर बात करें इसके प्राइस की तो दोस्तों ये फोन आपको मिलता है 16,490 रुपए में। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।